नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनिश खान सैफी और आपका मेरे यानी आपके अपने चैनल नव हेल्थ में एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कफ सिरप बायोकेमिड्रिल CR का रिव्यू लेकर आया हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सिरप से जुड़ी कुछ खास बातें जैसे कि इसके यूजेज, इफेक्ट, साइड इफेक्ट और किन किन स्थिति में इसका इस्तेमाल करें या ना करें और किन किन लोगों को इसका इस्तेमाल करना है और किन किन लोगों को नहीं, ये सही बातें हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। बायोकेमिड्रिल CR एक कंजक्शन रिलीफ वाली कफ सिरप है। अगर हम इस सिरप के वर्क इफेक्ट की बात करें तो वो इतना अच्छा है कि दोस्तों यह 10 से 15 मिनट में ही एक अच्छा और बेहतर रिजल्ट दे देती है। अगर हम बात करें इस कफ सिरप के कंपोजिशन की तो इसमें जैसे कि ईच 5 ml यानी कि इसके हर 5 ml में एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg और ग्वाइफेनिशन 100 mg इस कफ सिरप में बेसिकली डाला गया है। अगर हम इस सिरप में उपस्थित एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड की बात करें तो एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड का कार्य ब्रोंकाइटिस और खांसी को दूर करने में काफ़ी अच्छी भूमिका निभाता है। इसके साथ साथ ही यह श्वसन मार्ग में उपस्थित श्लेष्मा को पतला कर देती है तथा वहीं पर उपस्थित बलगम तथा स्त्राव को भी पतला कर देती है। फलस्वरूप बलगम पतला होकर आसानी से बाहर निकल जाता है और रोगी को खांसी में आराम हो जाता है। इसके साथ साथ ही इसमें उपस्थित ग्वाइफेनिशन का कार्य हमारी खांसी के दौरान सामान्य जुकाम व सर्दी लग जाने की स्थिति में हमारी चेस्ट से एक खड़खड़ाहट या सांस लेते समय एक अजीब सी आवाज़ उत्पन्न होने लगती है। तो ग्वाइफेनिशन एक सिरप के रूप में लिए जाने पर श्वसन मार्ग में उपस्थित ग्रंथियों के स्त्राव को बढ़ा देती है, जिसके फलस्वरूप बलगम पतला होकर आसानी से फेफड़ों से बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों, ये थे इस सिरप में उपस्थित सॉल्ट इसके कंपोजिशन के कार्य। यह सिरप बायोकेम फार्मा इंडस्ट्री लिमिटेड का बना एक बहुत ही बेहतरीन ब्रांड है। यह आपको केमिस्ट शॉप से 100 ml की प्लास्टिक की बोतल की पैकिंग में मात्र 92 रुपीज़ की रेंज में अवेलेबल होती है। इस सिरप का खास यूज़ आप जैसे ब्रोंकाइटिस, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, चेस्ट कंजक्शन आदि कंडीशन में इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर हम बात करें इस सिरप के यूजेज की तो आप इसका यूजेज आधा गिलास पानी में 1 चम्मच सुबह और शाम बेहतर परिणाम के लिए इसका यूज़ कर सकते हो। अगर हम इसकी एज वाइज डोजेस की बात करें तो बच्चे 6 से 12 साल के बीच की स्थिति में है तो 5 से 10 ml इसका इस्तेमाल कर सकते हो और अगर एज 12 से एबव है तो इसका इस्तेमाल 10 से 20 ml आप सुबह और शाम कर सकते हो। दोस्तों, आपको इसका इस्तेमाल करते समय एक बात का खास ख्याल रखना है, इसकी हर डोज में 8 से 10 घंटों का अंतराल जरूर रखना है और हो सके तो इस सिरप का यूज़ करने से पहले एक बार अपने पर्सनल डॉक्टर की सलाह जरूर लें ताकि आपको और भी बेहतर जानकारी मिल सके। अगर हम इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इस सिरप के लॉन्ग टाइम यूजिंग से आपको कॉन्स्टिपेशन, हेडेक, नींद आना आदि कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इस सिरप का यूज़ किन किन लोगों को नहीं करना है तो जैसे कि किडनी पेशेंट, हार्ट पेशेंट, थायराइड पेशेंट आदि दिक्कतें होने पर इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो ये थी बायोकेमिड्रिल सिरप से जुड़ी कुछ जानकारी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। तो तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।